हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो। आशा करता हूँ आप सब बहुत बढ़िया होंगे। दोस्तों, आज की जो हम वीडियो लेके आए हैं वो एक एलोपैथिक मेडिसिन है जिसका नाम है टस्क्यू। दोस्तों, टस्क्यू है ये काफ़ी तरह की आती है, जैसे कि टस्क्यू डीएक्स, टस्क्यू बीआर, टस्क्यू एसएफ। दोस्तों, आज जो हम बात करेंगे वो करेंगे टस्क्यू डीएक्स के बारे में। दोस्तों, जो टस्क्यू डीएक्स है वो मार्केट के अंदर 100 ml पैकिंग के अंदर अवेलेबल होती है और इसकी जो मैन्युफैक्चरिंग है वो ब्लू क्रॉस कंपनी की तरफ करवाई जाती है। दोस्तों, जो टस्क्यू डीएक्स है इसके अंदर फिनाइलफेरिन है वो 5 mg डाला गया है और इसके ही साथ डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन है वो डाला गया है जो कि 15 mg है। ये जो कंपोजिशन होती है ये ईच 5 ml के अंदर डाली गई है। दोस्तों, जो टस्क्यू डीएक्स है ये शेड्यूल एच ड्रग आती है। इसका मतलब है मार्केट के अंदर डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के बगैर, डॉक्टर की पर्ची बगैर ये आपको मार्केट से मुश्किल से मिलेगी। तो अगर आपको मार्केट में ये चाहिए तो इससे पहले आपको डॉक्टर की जो वैध पर्ची है उसकी आवश्यकता होगी। दोस्तों, अब हम बात करते हैं इसके क्या क्या यूजेस है। दोस्तों, जो टस्क्यू डीएक्स है वो मुख्य रूप से ड्राई कफ, सूखी खांसी है उसके लिए प्रयोग किया जाता है। जैसे ही सर्दी आती है और जाती सर्दी होती है, काफ़ी ठंडी हवा चलती है, बर्फीली हवा के कारण खांसी लग जाती है और जो ज़्यादातर यंग एज के पीपल्स होते हैं उनको सूखी खांसी और छोटे बच्चों को सूखी खांसी का काफ़ी प्रयोग रहते हैं, तो आप वहाँ पे टस्क्यू डीएक्स का प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा इसके अंदर क्लोरोफेनामाइन, जिसकी हम डॉक्टरी फॉर्म के अंदर, शॉर्ट फॉर्म के अंदर सीपीएम कहते हैं, डाला गया है, जो कि एक एंटी एलर्जी की दवा होती है जिसके कारण जुकाम, कॉमन कोल्ड, कान बंद हो, नाक बंद हो, नाक बहती हो, किसी प्रकार की कोई भी एलर्जी हो, जैसे कि धूलकण से हो जाती है या किसी तरह से कोई पशु के कारण हो, तो अब वहाँ पे टस्क्यू डीएक्स काफ़ी अच्छा रिजल्ट देती है। इसके अलावा फिनाइलफेरिन डालने के कारण इसको ब्रोंकाइटिस के अंदर भी इस्तेमाल किया जा सकता है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं इसकी कॉन्ट्राइंडिकेशन के बारे में। दोस्तों, जो पेशेंट जिनको हार्ट की दिक्कत है, लीवर की दिक्कत है, ग्लूकोमा है या किसी तरह की किडनी की इन्फेक्शन है, उनको लेने से पहले डॉक्टर से सलाह जरूर कर लेनी चाहिए। इसके अलावा आप टस्क्यू डीएक्स को खाने से पहले या खाने के बाद कभी भी ले सकते हैं। दोस्तों, टस्क्यू के अंदर क्लोरोफेनामाइन डाला गया है जो कि एक एंटी एलर्जी की दवा होती है, जिसके कारण मेडिसिन लेने के बाद नींद आती है। तो आप मेडिसिन लेने के बाद ड्राइविंग वगैरह से परहेज़ करें और अल्कोहल का सेवन बिल्कुल मत करें। दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि इसको ब्रेस्ट फीडिंग जो लेडीज़ है या प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं वो ले या ना ले। दोस्तों, ब्रेस्ट फीडिंग लेडीज़ जो अपने बच्चों को दूध पिला रही है, स्तनपान करा रही है, या जो लेडी प्रेग्नेंट है जिनके बच्चा होने वाला है या गर्भावस्था में है, तो वो इस मेडिसिन को लेने पहले अपने डॉक्टर की सलाह ले। पहली बात है वो इस मेडिसिन को अवॉइड ही करे। अगर फिर भी आवश्यकता अनुसार जरूरत पड़ती है तो अपने डॉक्टर से सलाह कर सकते हैं। दोस्तों, टस्क्यू डीएक्स को खाने से पहले या खाने के बाद किसी भी समय के अंदर गुनगुने पानी के अंदर मिला के लेना चाहिए। इसकी जो डोज़ है वो बच्चों की उम्र और बड़ों की उम्र के हिसाब से अलग अलग डोज़ होती है। छोटे बच्चे जिसकी एज 3 साल से लेकर 7 साल तक है उसको 2.5 ml दिन में 3 बार गुनगुने पानी के अंदर मिला के देते हैं। उससे बड़े बच्चे जो कि 7 साल से लेकर और 12 से 13 साल तक की आयु के हैं उनको 5-5 ml दिन में 3 बार आप दे सकते हैं। और जो वयस्क है उनको आप 10-10 ml दिन में 3 बार देना चाहिए। आवश्यकता अनुसार या ज़्यादा कंडीशन होने पर इसको 4-4 घंटे के अंतराल पर भी दिया जा सकता है। दोस्तों, अगर आप किसी मेडिसिन पे कोई भी रिव्यू चाहिए तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आप इस चैनल पे नए आए हैं तो इसको सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।